नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं हमारा वाईफाई टीच शाला यूट्यूब चैनल। और यहाँ पर हमारा टेस्ट का जो क्विज है वो चौथा पार्ट है। यहाँ पे फोर्थ टेस्ट है हमारा, और हर संडे में टेस्ट ले रहे हैं जब से भर्ती आई है। तो कोशिश करें लगातार हर संडे टेस्ट आपका टेस्ट लिया जाए। और टाइपिंग की बात करते हैं, टाइपिंग टेस्ट आपका मैं डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पे पेज डाल दूंगा, उसको आपने टाइप करना है, जो कि अपने ही क्विज है, आपके पास होगा, आपको कहीं और से लाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे चलते हैं पहला क्वेश्चन पर। और ऊपर आंसर है, ऊपर क्वेश्चन है, नीचे ऑप्शन टाइप दे रखे हैं मैंने। जो भी आपको सही लगे, तो जैसे आपने मान लीजिए पहले का है चौथा उत्तर है तो लिखना 1-4, फिर सेकंड क्वेश्चन में 2-3, जो भी आप ऐसे लिखना है। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ। चलते हैं पहले क्वेश्चन पर, और इसमें 15 नंबर आपने लेने हैं। चीटिंग नहीं करनी किसी ने, और अपनी ईमानदारी से टेस्ट को करना, इसमें आपका ही फायदा है। फर्स्ट क्वेश्चन है, मिनिमम जूम परसेंटेज सपोर्टेड बाय MS वर्ड इज। ऑप्शन है 10%, 15%, 25% और 4%। जैसे बताया ऐसे आपने लिखना है। और एक पेज भी ले लो साथ में, एक पेज में भी आप ऐसे डैश लगा लो। इनके जब मैं आपको आंसर बताऊंगा वीडियो के लास्ट में, तब आप आंसर मैच कर सकते हो। ठीक है, अगर कोई क्वेश्चन आपको गलत लगता है, आंसर गलत लगता है, वो भी मेरे को बता देना है। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन इज नॉट इन इंसर्ट मेनू। आंसर आएगा हीडर एंड फुटर, फुटनोट, बुकमार्क, हाइपरलिंक। हिंदी नहीं बताऊंगा थोड़ी सी भी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच इनपुट डिवाइस इज नॉट सुटेबल टू वर्क विद MS वर्ड। आंसर है कीबोर्ड, माउस, लाइट फैन, जॉयस्टिक। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच पेज ओरिएंटेशन व्यू विल सेलेक्ट इफ यू विश टू प्रिंट इन वाइड फॉर्मेट। फर्स्ट ऑप्शन है लैंडस्केप, सेकंड है पोर्ट्रेट, थर्ड है हॉरिजॉन्टल और फोर्थ है वर्टिकल। जैसे बताया ऐसे आपने आंसर लिखते जाना है। कमेंट बॉक्स में लिखना है, वीडियो को लाइक भी करना है, शेयर भी करना है। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप, उसको फटाफट ज्वाइन करो। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच शॉर्टकट की यू विल यूज टू सेलेक्ट ऑल द टेक्स्ट आफ्टर करंट कर्सर पोजीशन। ये कर्सर क्या होता है देख लीजिएगा। ये कर्सर, ये कर्सर होता है, ये समझ रहे हो। फर्स्ट ऑप्शन है शिफ्ट प्लस एंड, सेकंड ऑप्शन है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एंड, और थर्ड ऑप्शन है कंट्रोल प्लस एंड, और फोर्थ ऑप्शन है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस पेज डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द रेड वेव अंडर लाइन इन MS वर्ड डॉक्यूमेंट इंडिकेट्स। फर्स्ट आंसर है स्पेलिंग एरर, और सेकंड है ग्रामर एरर, और थर्ड है एड्रेस ब्लॉक, फोर्थ है नन ऑफ दीज। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन है, इन वर्ड प्रोसेसिंग द टास्क ऑफ चेंजिंग द अपीयरेंस ऑफ ए डॉक्यूमेंट इज। फर्स्ट फॉर्मेटिंग, और सेकंड ऑप्शन एडिटिंग, थर्ड ऑप्शन रहेगा प्रूफिंग, और फोर्थ ऑप्शन आपका इंसर्टिंग। नेक्स्ट, द मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम इन ए टेबल इज। बत्तीस, 767, 63, 50 और 5, यानी कि 65। जो आपको सही लगता है उसका आंसर आपने देना है। नेक्स्ट, टू रिमूव पैराग्राफ फॉर्मेटिंग, कंट्रोल प्लस क्यू, कंट्रोल प्लस H, कंट्रोल प्लस Z, और कंट्रोल प्लस P प्लस R। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, टू मूव वन सेल अप इन एक्सेल शीट। फर्स्ट रहेगा कंट्रोल प्लस अप एरो, और सेकंड है शिफ्ट प्लस एंटर, और थर्ड है अप एरो, फोर्थ है बोथ B एंड C। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज एडियो। फर्स्ट ऑप्शन रहेगा आपका एड डाटा ऑब्जेक्ट, सेकंड है ActiveX डाटा ऑब्जेक्ट, थर्ड है ऐड डिलीटेड ऑब्जेक्ट, और फोर्थ है एडवांस्ड डाटा ऑब्जेक्ट्स।
यहाँ पे बता दूं जो ऑब्जेक्ट है इसके पीछे आपको एस भी लगा मिल सकता है, इनके ऑब्जेक्ट्स ऑब्जेक्ट्स ऑब्जेक्ट एस भी लगा मिल सकता है, ठीक है, इस बात का आपने ध्यान करना एग्जाम में। नेक्स्ट, इन स्लाइड व्यू स्लाइड अपीयर एज। फर्स्ट ऑप्शन है आउटलाइन व्यू, सेकंड ऑप्शन है फुल स्क्रीन व्यू, थर्ड ऑप्शन है शॉर्टर व्यू और फोर्थ है ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच one of the way is used to create a forum? फर्स्ट ऑप्शन रहेगा ऑटो फॉर्म, सेकंड ऑप्शन फॉर्म विजार्ड, थर्ड ऑप्शन डिजाइन व्यू, फोर्थ ऑप्शन रहेगा ऑल द एबव। यहाँ पे ऑल ऑफ द एबव, ऑल ऑफ दीज, ए बी सी सब कुछ भी लिखा आ सकता है ऑप्शन में, ठीक है, आपको जो सही लगता है उसको अपना आंसर ठीक कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, द मेमो फील्ड allow up to खालिस्तान बाइट्स ऑफ टेक्स्ट फॉर each फील्ड। फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे 64,000, सेकंड ऑप्शन है 12,000, थर्ड ऑप्शन है 60,000 और फोर्थ ऑप्शन है 1,000। जो सही लगे उसको कमेंट करें। नेक्स्ट, मैक्सिमम एक्शंस इन ए मैक्रो इज। फर्स्ट ऑप्शन 996, सेकंड ऑप्शन 997 और थर्ड ऑप्शन 998, फोर्थ ऑप्शन है 999। नेक्स्ट ऑप्शन, शॉर्ट डेट फॉर्मेट इज रिप्रेजेंटेड एज। फर्स्ट ऑप्शन रहेगा ये डेट कब है 4/6/97 और ऐसे 04/06/97 और ये 4/जून/97 और ये है 4/6/1997। नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ चलते हैं। The combination of the column, letter and row number for a cell in an Excel worksheet is called a। फर्स्ट ऑप्शन रहेगा सेल क्रॉस, सेकंड है सेल आइडेंटिफिकेशन नंबर, थर्ड है सेल रेफरेंस, फोर्थ है सेल आइडेंटिटी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 18वां क्वेश्चन है, एन HTML डॉक्यूमेंट दैट कैन बी ब्राउज्ड एंड एडिटेड। HTML फुल फॉर्म भी आ सकती है, ध्यान कर लेना, ठीक है। और इसमें फर्स्ट ऑप्शन रहेगा वेब पेज, सेकंड है वर्ड पेज और थर्ड है नोट पेज और फोर्थ है कॉपी पेज। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेबसाइट विच कंटेन लिंक्स टू मैनी अदर वेबसाइट डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड। फर्स्ट ऑप्शन रहेगा आपका पोर्ट, सेकंड है पोस्ट, थर्ड है पोर्टल और फोर्थ रहेगा नन ऑफ द थ्री ऑप्शन। जो आपको सही लगता है उसका आंसर डाल दीजिए कमेंट बॉक्स में। 20वां क्वेश्चन है, 20वां क्वेश्चन है, कनेक्शन बिटवीन टू डिवाइसेज। फर्स्ट है स्विच, सेकंड है पोर्ट और थर्ड है प्लग और फोर्थ है बस। नेक्स्ट क्वेश्चन, Which generation of computers is covered by the period 1964-73? फर्स्ट ऑप्शन है फर्स्ट, सेकंड ऑप्शन सेकंड, थर्ड ऑप्शन थर्ड, फोर्थ ऑप्शन फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन, खालिस्तान is the product of data processing। फर्स्ट ऑप्शन डाटा, सेकंड इंफॉर्मेशन, थर्ड सॉफ्टवेयर, फोर्थ है ए कंप्यूटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टू लॉजिकल डाटा स्ट्रक्चर विद ए वन टू मैनी रिलेशनशिप इज ए। फर्स्ट ऑप्शन आएगा नेटवर्क, सेकंड ट्री और थर्ड है चेन और फोर्थ है रिलेशनल। चलते हैं 24 क्वेश्चन की तरफ। विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए डिस्प्लेड लिस्टिंग ऑफ प्रोग्राम ऑप्शन दैट यूजर्स कैन सेलेक्ट। फर्स्ट मेनू, सेकंड ब्लॉक, थर्ड है डाटा आइटम, फोर्थ है फाइल नेम। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन ऑप्शन फॉर चेंजिंग द केस ऑफ टेक्स्ट। फर्स्ट है इंडेंट केस, सेंटेंस केस, टॉगल केस और अपर केस। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग आइटम इज नॉट ए डिफॉल्ट सेटिंग। फर्स्ट ऑप्शन है नो हीडर एंड फोटोज, सेकंड ऑप्शन है सिंगल लाइन स्पेसिंग, थर्ड ऑप्शन है टैब एवरी 0.25 इंच और फोर्थ है लेफ्ट टेक्स्ट एलिग्नमेंट। और नेक्स्ट क्वेश्चन है 27वां क्वेश्चन आ गया, यू कैन एक्टिवेट ए सेल बाय।
फर्स्ट ऑप्शन है प्रेसिंग द टैब की, और सेकंड है क्लिकिंग द सेल, और थर्ड है प्रेसिंग एन एरो की, और फोर्थ है ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन, which of the following is not an option in the spelling dialog box? First edit, second ignore, और third ignore all, और fourth है change। अब चलते हैं 29वें क्वेश्चन की तरफ, और यह है a data structure consisting of several fields, some or all of which are instances of the same data structure is a called। फर्स्ट ऑप्शन रहेगा फील्ड, सेकंड रहेगा बीट, थर्ड रहेगा डाटाबेस, और फोर्थ रहेगा डाटा कलेक्शन। अब चलते हैं हमारे इस टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन और 30वां क्वेश्चन की तरफ। 4 टिप्स कैन। फर्स्ट ऑप्शन रहेगा शो द फॉर्मेटिंग ऑफ ए डाटा लेवल, सेकंड ऑप्शन रहेगा शो द नेम ऑफ ए डाटा सीरीज, और थर्ड है शो द वैल्यू ऑफ ए डाटा पॉइंट, और थर्ड है बी एंड सी। तो साथियों यहां पर 30 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। हो सकता है कहीं ना कोई स्पेलिंग मिस हो तो इसका तरह ज्यादा आप इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। कोई स्पेलिंग मिस हो सकती है, ऐसा हो सकता है टाइप करते हुए। और आपको सभी का कमेंट कर दिया होगा मुझे लगता है, क्योंकि पिछले टेस्ट में बहुत से बच्चों ने 1 2 3 4 ने ही कमेंट किए थे, लेकिन आप अगर कमेंट करते हो तो आपको ज्यादा बेनिफिट होता है। बुक में भी नोट करें। अब बारी आती है इसके आंसर की। जिसका टेस्ट पास हो गया फेल हो गया कोई बात नहीं है। टाइपिंग टेस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप है, वहां पे मिल जाएगा आपको आफ्टर, यानी कि आप जाके आप आधे घंटे बाद ही मिल सकता है आपको, जब भी मिलेगा, ठीक है, मिल जाएगा आपको। और ये आपकी आ जाती है आंसर शीट। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ कहीं किसी पेज पे आप लिख लीजिए कि पहले का ये। अगर इसमें आपको कोई डाउट है ये आंसर गलत है तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर डालना है। हो सकता है मेरे आंसर में गलती से ऑप्शन कोई गलत डल गया हो, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा लाइक करें और शेयर करें। किसके कितने नंबर आए कमेंट करें, और किसका कितना टाइपिंग स्पीड आएगा वो भी कमेंट आपने करना है। तो बने रहिए हमारे साथ लगातार, और ऐसी क्विज पर अगर आपको कैसा लगता है हमें कमेंट करें। क्या आप लगातार ऐसी टेस्ट देना चाहते हैं वो भी कमेंट करें।